500 रुपये मतलब 25 रियाल लगते हैं सऊदी अरब की साइड से टोल चार्जेज हैं। और फिर पासपोर्ट स्टाम्प होने के बाद में फिर आगे जाके हमको इंश्योरेंस देना पड़ता है, वो भी लगभग 25 रियाल मतलब 500 रुपये के करीब 3 दिन के लिए होता है। फिर वापस आएंगे तो फिर हमें टोल टैक्स देना पड़ेगा 25 रियाल मतलब 500 रुपये के करीब। और अभी हम एंट्री कर रहे हैं ये पासपोर्ट कंट्रोल एरिया में। क्या पासपोर्ट कंट्रोल एरिया। अभी यहाँ पर हम लोग गाड़ी में ही बैठे रहेंगे, लेकिन सब काम होते रहेंगे। गाड़ी का पेपर बन जाएगा, पासपोर्ट का भी स्टाम्पिंग हो जाएगी, सऊदी अरब से बाहर निकल जाएंगे, फिर हम बहरीन में एंट्री कर जाएंगे, फिर पासपोर्ट का स्टाम्प लग जाएगा, वीज़ा लग जाएगा, फिर इंश्योरेंस भी ऑनलाइन पेमेंट हो जाएगा। बहुत ही कंफर्टेबल जर्नी है। जब आवाज भरी जाएगी तब ऊपर से डालो। पासपोर्ट दिखा देना, फिर मैं भी आपको शो करूँगी। दिखा दो क्या क्या सामान लगेगा। पासपोर्ट खोल के नहीं उनसे सामने। है ये मुबारक। चिकन इसका बना लेते हैं मुझे समझ ऐसा थोड़ा ना, गवर्नमेंट सरकारी को मरवाओगे आप मुझे। कुछ नहीं। बताइए क्या। मुझे खानी है। हाँ नहीं, बंद है बंद है बंद, लाइट नहीं है। सामने कैमरा लगा है, सामने कैमरा लगा कुछ भी फोटो ले सकते हैं इससे। You can take photo. You can take for you. Yeah. Okay. We are making vlog. We are going Bahrain. That's it. हाँ सीधा सीधा हाँ शुक्रिया।
Here I think very good. The system very good. Here. Anita. Yeah, hi. هذا كله باسورد قديم. ها؟ This I make for blog. We want to say Saudi Arabia, Bahrain, Kullu system very good, very easy. Maybe 10 minutes we could cross the border. So the Jadid people come, they know. Wow, why is very good. पासपोर्ट दिखा, पासपोर्ट वापस किया है ना उन्होंने। चल, शक्कर। मतलब यूट्यूब पर डालोगे बोलेंगे ना, तो मना कर देंगे। पार्क है जो हमें मिला है। बुदैया पार्क। क्या नाम है इसका? बुदैया पार्क। बुदैया पार्क। बुदैया पार्क। पर पता नहीं क्यों मुझे पसंद नहीं आ रहा है। यहाँ पे बना सकते हैं, यहाँ गाड़ी रख दें। इधर हम सोच रहे हैं बनाने के लिए। ये डस्टबिन है, बन जाएगा और यहाँ बना सकते हैं। ये हमें जगह मिली है। ये गर्म पर लग रहा है और ये भी ठीक है। यहाँ पे चेयर डाल सकते हैं। इस पर लाइट नहीं है वैसे, वो भी यहाँ पे यहाँ रोशनी लग रही है इस पे। यहाँ पे अपना यहाँ बैठ सकते हैं, लेट सकते हैं। कितना बज रहा है रात के? 9:45 बज रहे हैं। 11:15? 11:15 बज रहे हैं। हमारे पास ऑप्शन है, या तो हम वापस सऊदी दमाम जाएं, जो हम पहुंच जाएंगे 1 घंटे में, अपने घर सो जाएंगे आराम से। और हम लोग सोच रहे हैं कि कल छुट्टी है हस्बैंड की, तो आराम से यहीं पे वीकेंड बनाया जाए। गर्मी लग रही थी, यहाँ नहीं लग रही है। मेज होती ना तो यहाँ भी बना सकते थे, पता है। ये बुदैया पार्क है। ये जी हो रहा है हम लोगों का कैंपिंग बहरीन के अंदर। आज हम लोग बहरीन आए हुए हैं। बहरीन के अंदर हमारी कैंपिंग हो रही है और ये बैठी हुई हैं बुदैया पार्क में, बना रही हैं करेले की सब्जी। करेला, थोड़ी गर्मी है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, समुद्र का किनारा है, इसकी वजह से। अभी चूँकि रात है तो इनको तुमको वो नहीं दिखेगा समुद्र का किनारा, पर मैं आपको एक सराउंडिंग दिखाता हूँ इसकी। ये सब पार्किंग एरिया है ये। और ये आप देख रहे हो, ये सामने दिख रहा है, ये छतरी सी जो दिख रही है, इसके बाद समुद्र है। और देखो आपको लाइट में दिख रहा होगा पानी का, ये सारा समुद्र है यहाँ का बहरीन का। लोग नहा रहे हैं नात में। और हमारी ये देखो मैडम है, ये लगी हुई है। ये सब हमारा तामझाम रखा हुआ है किचन का बनाने का। चूल्हा है देखो, ये आपको दिख रहा है। अभी हम सब पकाने वाले हैं चूल्हे पर। ला बल्ट वो दे दो, पानी दे दो, बंद पानी दे दो। मैंने तो चलो मैं जस्ट करेले के लिए तो मैंने डाला है।
एक ही जगह पे रखो और कुछ नहीं करना। लाइट नहीं लग रही बराबर। लाइट जला के देख थोड़ा कर दो। तुम्हारे पैरों के नीचे होगा यहाँ। कैंप लगा दूँ? नहीं, बस इधर का फेस चाहिए। सब्जी कैसे बनाई? ऊपर से नीचे करो, नीचे सबसे नीचे है ना। क्या पढ़ रही हो अभी तुम? वो देख रही हूँ शॉर्ट। नहीं तो ऊपर से नीचे खींचो सीधा ना। अरे ला मुझे दे दो। ऊपर से नीचे करो। आईफोन तुम्हारे पास है? पहले हम आलू डालेंगे। देखना वो सही है वो फोन। क्यों जल रही है? हाँ? जल क्यों नहीं रही? अच्छा यार। ये सब मत दो ऐसे। क्या ये प्याज में डाल रही हूँ ऊपर से टेस्ट के लिए। आज हमारी बिल्कुल जो कैंपिंग हो रही है एकदम ग्राउंड लेवल की है। हम लोग पार्क पर बैठे हुए हैं और हम लोग सब ज़मीन पे बना रहे हैं। घास का देख रहे हैं, सब घास है और ये घास में बैठे हैं हम लोग चटाई बिछा करके। और वहीं पर हमने एक चूल्हा लगा दिया है। और ये स्पेशल है, प्याज ऊपर से डाली है। आधी पकाई है और आधी इसके अंदर। ये नमक डल रहा है। नमक थोड़ा ज़्यादा जाता है इसमें। और प्याज कच्ची ऊपर से डाली है। क्वांटिटी तो बहुत सारी कर दी करेला की। लगता है दावत हो जाएगी आज तो। हल्दी मामूली से। ये क्या मिर्ची है? ये सिर्फ इतनी सी चम्मच ऑयल है। मेरे पास इधर इधर तुमको ढक्कन में देता हूँ। ये रहा ढक्कन आपका। ये ढक्कन आपको देते हैं। लो ढक्कन ले लो। ढक दिया। बंद कर दो। ज़्यादा लंबे वीडियो लेने ही नहीं है। इसमें पॉज कौन सा होता है और वो कौन सा होता है? अच्छी लग रही है। गर्मी बहुत है आज। हाँ कैंपिंग अच्छी लग रही है। तो गर्मी में भी आप नहा सकते हो। वहाँ पे जैसे लोग नहा रहे हैं। ये हमारी जगह है। मैं इनको बोल रही हूँ नहा ले। वो खाली हुई है। उस पे जा सकते हो आप। वो सामान जब तक सब्जी बनती भी रहेगी आप नहा भी सकते हो, पता है। चलो बैठते हैं, देखते हैं कैसे झूलते हैं।
जब तक हस्बैंड देख के आ रहे हैं पानी का जुगाड़। मैं इसमें बहुत खुश नज़र आ रही हूँ और बता रही हूँ कि ये पार्क बहुत अच्छा है। जो बहरीन से बाहर रहते हैं, ये बुदैया पार्क है ये बहरीन का। हमने बहरीन में कभी कैंपिंग नहीं और की थी। आप बुदैया तो पार्क आओ, यहाँ पे नहाने का है। नीचे हम लोग गए नहीं, हस्बैंड का मूड नहीं था, सोचा गर्मी कि ज़्यादा कुछ थी। डोसा खाएंगे, और पर नहीं, आज नहीं कैंपिंग नीचे करते, थक गए। पीछे साइड में लेकिन पूरा कैंपिंग के नाम समुद्र है और अच्छा नेचुरल है। मतलब सब लोग बाहर नहा रहे हैं खाना वहाँ पे। बनाने के नाम ना हम लोग का इतनी भी प्लान था पता नहाने नहीं का, पर एनर्जी आ कैंसिल जाती है किया कि चलो हमने बाहर ही क्योंकि हम ऑलरेडी बना के लेट हो खाते चुके हैं। थे। आज इंटरनेशनल और योगा डे था, तो हेलो! योगा डे पे हम लोग इधर, बहरीन इधर, आए हुए इधर, थे, इधर, योगा पीछे! किया। उसके बाद हम लोग पीछे कैंपिंग की हमने यहाँ पे। ऐसा हस्बैंड बुला रहे हैं तो मैं जा रही हूँ अभी। और झूला पे जब तक सब्जी बन रही है तब तक झूल रही हूँ। हस्बैंड देख के आ रहे हैं क्या क्या है और बुला के ला, तो बड़ा अच्छा लगा आज हमें। ये देखा कितना अच्छा है। Oh my God! ये पेड़ है, एकदम गांव की तरह माहौल था। पेड़ थे, यार, ये तो झुके अपने झुके पेड़ खेतों थे में एकदम। होता था। हाथ से पकड़ लो डंडियाँ उनकी, झूला टाइप मस्त मैं झूल रही हूँ उधर। तो एक गांव जैसी फीलिंग हो रही थी। तो पूरा गांव सामने दिखाई दे रहा था आंखों के, एकदम गांव की तरह ये पार्क था। क्या इधर दमाम की तरह इतनी लाइटिंग नहीं है, पर अच्छा था। लाइटिंग कम होनी चाहिए गर्मी में, बस गर्मी इसमें, भी कम देती है। धनिया अब मैं इधर आ रही हूँ, और मेरी मिर्ची सब्जी बन डालनी चुकी बाकी है। ओके धनिया डालेंगे, मिर्ची सब्जी बन डालेंगे। चुकी है, अब मैं इसमें धनिया काट के डालने वाली हूँ। धनिया और हरी मिर्च डालने वाली हूँ। हस्बैंड को भूख लग रही है, मुझे भी भूख लग रही है, तो मैंने जूस, ऑरेंज जूस पी रही हूँ। थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा इतना घूमने के बाद में। हम लोग घर के 6 बजे से निकले हुए हैं दमाम 6 बजे निकले थे। 40 मिनट्स में तो हम आ गए थे बहरीन। फिर योगा वोगा किया, 1 घंटा ऐसे ही सर्च करने में लग गया, यहाँ पार्क किधर है क्या है। तो उस समय ये टाइम धनिया है, वेस्ट हो धनिया गया। देखा, ताजा अभी ताजा मैं धनिया। देखो धनिया ग्रीन देखा? ग्रीन ताजा मार्क। हाँ, बीच में हमने धनिया खरीदा था, धनिया नहीं था। धनिया। तो अभी मैं धनिया काटूंगी, तो जल्दी फटाक से जितना जल्दी हो सकता है मैं उसे। हम लोग खाना खाएंगे और हो सकता है हम खाने का वीडियो ना डालें क्योंकि इतने भूखे होंगे हम लोग बहुत ज़्यादा। और हमने कुछ बिछाया नहीं खास, ऐसे ही जस्ट। बिल्ली ऊपर चढ़ रही थी। बिल्लियाँ तो यहाँ हर पार्क में है। बिल्लियाँ बहुत हैं। जैसे अब अपने इंडिया में कुत्ते हैं, वैसे यहाँ पे आप नहीं बिल्लियाँ खा रहे? हैं। तो मैं धनिया काट चुकी हूँ, अब धो के धनिया पानी और डाल रही हूँ। कम अरे है क्या कर पानी। रही हो? पानी का साफ है, पानी तो आपने भरा है ना, भरी हो ना बोतल लाए हो। मैं खाली बोतल तुरंत था फैला के धनिया दूसरा फटाक भर से डालने के बाद में सब्जी रेडी है एकदम। और रोटियां रेडीमेड हम लोग लेके आए हुए हैं। यहाँ पे खबूस मिलता है रेडीमेड, 1 रियाल में 5 खबूस मिलते हैं मोटे। और ब्राउन, आपको वाइट लेना है ब्राउन लेना है, कैसे? ब्राउन होगा तो मल्टीग्रीन का होगा, वाइट होगा तो वही वाइट का ही रहेगा फ्लोर का। तो हम लोग ब्राउन खबूस लिए हैं, अब हम इस सब्जी के साथ खाएंगे। ये क्या डाल दिया घर में हमने? कुछ सब्जी पड़ी नहीं थी, सिर्फ यही करेले थे, तो मैं उठा के धनिया, चल मिर्ची दी। की हरियाली कुछ था करेले ही की नहीं, सब्जी में भी करेले मिलाई और जा आलू रही की है। बनाई मैंने इंस्टेंट। और ये मेरी पहाड़ सब्जी की ऐसे बनती हरियाली है, कभी घास, कड़वी नहीं हरियाली होती है। धनिया, हरियाली आपको लगता होगा करेला, कि कच्चे नमक सब भी कुछ नहीं लगाया, हरियाली है। बिल्कुल सिर्फ रखा हमारा कि नहीं पसीना टाइम निकल रहा है। हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। अभी मेरी बन चुकी है, मैं ऊपर से थोड़ा और मसाला डाल रही हूँ। बस जस्ट मैं एक्चुअली अरे यार, धनिया हल्दी पड़ गई। तो मैंने हल्दी डाल दी, तो मुझे दोनों सेम सी लग रही थी अंधेरे में, तो फिर मैंने बाद में मिक्स मसाला डाला और फिर हम चढ़ा के
ये अभी फास्ट हो रहा है लास्ट में। हम लोग ये रेडीमेड खबूस लेके आए हैं और इनको सेक के घी लगा के खाएंगे, क्योंकि खुद बनाया नहीं, क्योंकि रात का 12 बज रहा है। तो हम लोगों ने रोटी नहीं बनाई है, आटा था हमारे पास तो हमने रोटी नहीं बनाई। रेडीमेड ही वहाँ पे रोटियाँ मिलती हैं ये हर जगह पे सऊदी में। और ब्राउन आटा है ये, तो ब्राउन आटे की रोटियाँ हम लोग लेके आए थे और रेडीमेड, और उन्हें सेक के एकदम घी लगा के इसके साथ हम लोगों ने खाना खाया। और बहुत लेट हो चुके थे हम लोग, 12 बज चुके थे और हम लोगों ने पैकअप कर लिया है, हस्बैंड बेल्ट बांध चुके हैं, इसलिए अब हम और हम वापस जा रहे हैं, अपनी गाड़ी में बैठ गए हैं। खाना खाने के बाद हम लोग इतने थक गए कि हमने खाने का भी वीडियो नहीं लिया। और अब हम वापस जा रहे हैं पार्क से। वापस जा रहे हैं। अब हम ये कस्टम्स पे आ गए हैं। अब हम बहरीन से एग्जिट ले रहे हैं। कस्टम्स में हम लोग अभी एंट्री कर रहे हैं। आज हम रुकने का प्लान था बहरीन में, होटल लेते और ये रुकते वहाँ पे, और पॉसिबल नहीं है। 40 मिनट्स में हम लोग पहुँच जाते हैं दमाम यहाँ से। पर दमाम टू बहरीन में अलग देश है, बहरीन अलग देश है, दमाम अलग है, इसलिए यहाँ के लिए पासपोर्ट एंट्री है, पासपोर्ट चेकिंग होती है।